وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. محترم حضرات، ماں اور بہنوں، چھوٹے بچوں، تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے. اس کی بہت ساری نعمتیں ہمارے اوپر ہیں، اور اللہ تعالیٰ بہت ساری نعمتیں بندوں کو نوازتا ہے، لیکن ہم لوگ اس سے غافل ہیں. کچھ نعمتوں کا پتہ نہیں ہے، کچھ نعمتوں کا احساس ہے. بندے کو اللہ کی نعمتوں کا احساس ہونا چاہیے، بندوں کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا احساس ہونا چاہیے. کیسی کیسی حالتیں لوگوں کی ہیں، تو کبھی آپ قبرستان چلے جائیں گے تو میتیں وہاں جو قبروں میں سوئے ہوئے ہیں ان کو دیکھ کر عبرت حاصل کریں گے کہ اللہ نے مجھے ابھی زندہ رکھا ہے، ابھی بازار لگا ہوا ہے، نیکی کر سکتے ہیں، بازار میں مال بک رہا ہے، جیب میں پیسے ہیں، مال سستا ہے، آپ خرید سکتے ہیں. لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم اور آپ قبر میں ہوں گے، بس مٹھی مٹھی مٹی ہم پر ڈال دی جائے گی، وہاں نیکی کمانے کا کوئی موقع نہیں ہوگا. ابھی نیکی کمانے کا موقع ہے. ابھی ان دنوں کو لیجئے، عشرہ ذی الحجہ کے شروع کی 10 دنوں میں ہیں. کتنی فضیلت کی حدیثیں آپ نے سنی ہوں جب سے ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہوا، یا اس سے پہلے کتنے خطباء نے، کتنے واعظین نے آپ کے سامنے بیانات، تقریریں، واعظ و نصیحت کی ہوں گی کہ یہ 10 دن ایسے ہیں، افضل ایام الدنیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی سب سے افضل ترین ٹائم میں سے، جب سے دنیا پیدا ہوئی، دنیا کے جتنے دن ہیں سب سے بہترین دن یہ 10 دن ہیں جس سے آپ گزر رہے ہیں. اسی لیے کہا کہ کانوا یعظمون السلف، ہم سے پہلے جو سلف تھے وہ 3 10 دنوں کی بڑی قدر کرتے تھے. یہ ایک محرم کے 10 دنوں کی، اور اس ذی الحجہ کے مہینے کے شروع کے 10 دنوں کی، رمضان کے آخری عشرے کی. اس لیے کہ بڑے مبارک دن ہیں، مبارک دن ہیں. اس میں آپ قرآن مجید کی تلاوت کر سکتے ہیں. ہم سے پہلے لوگ پورا قرآن ختم کرتے تھے، پورا قرآن. کیا آپ نے کبھی 5 پارے تو پڑھے ہیں جب سے ذی الحجہ شروع ہوا؟ آپ میں سے کچھ ایسے خوش نصیب بھی ہوں گے جنہوں نے پورا قرآن ختم کیا ہوگا، ختم کرنے کے قریب ہوں گے. یہ سلف کی باتیں تھیں. وہ ان کے گھروں میں بتیاں بجھتی نہ تھیں، اور وہ قیام اللیل کی پابندی کرتے تھے، صدقہ و خیرات کرتے تھے، اور پورے عرفے کے، یعنی پورے 9 دن روزہ رکھتے تھے. صیام ذی الحجہ، جب روزے کی بات آتی ہے تو 10 کی بات کہی جاتی ہے، لیکن 9 ہی روزے ہوتے ہیں. 10واں دن عید کا دن آتا ہے، عید کے دن روزہ رکھنا حرام ہے، جائز نہیں. تو یہ 10 دن ہیں، بڑے مبارک دن ہیں جس کی قدر و قیمت سلف کرتے تھے. اور بہترین عبادت روزے کی عبادت ہے، اور اس میں عرفے کا روزہ بھی ہے. اس سے قطع نظر کہ آپ اسی بحث میں لگے رہیں، کل سے کئی سوالات میرے سامنے ہیں کہ عرفے کا روزہ کب رکھنا، عرفے کا روزہ کب رکھنا. سبحان اللہ، عید سے ایک دن پہلے عرفہ ہے، عید سے ایک دن پہلے عرفہ ہے. آپ جب بھی
ईद मनाएं उससे एक दिन पहले अरफे का रोज़ा रख लें। आप सीधी सीधी बात है को किसी ने कहा कि नहीं नहीं अब वो अरफे में कल हाजी जाते कहते ना वाह अरफा होता। कौन बोले आपको? आप टीवी में देख रहे हैं, अब मोबाइल में देख रहे हैं। 100 साल 1000 साल पहले तुम्हारे बाप दादाओं ने जो अरफे का रोज़ा रखा मोबाइल में देख के रखा था क्या? टीवी में देख के रखा था क्या? अगर उनकी रोज़े सही नहीं थे तो तुम्हारे रोज़े भी सही नहीं। 1000 साल पहले के जो मुसलमानों ने जो रोज़ा रखा वो कैसे रखा, कैसे वो रोज़ा रखते थे? सीधा साधा चांद देखते थे जब अरफा पड़ता था, उस दिन ईद से एक दिन पहले रोज़ा रखते थे, बात ख़त्म हो गई। इससे ख़त्म है नज़र कि आपके अफजलियत पर जाएं। वैसे अगर कोई पूरे दिन रोज़ा रख लेता है तो फ़बिहा व निअम, बड़ी अच्छी बात है। अगर अरफे के जो 7 दिन 5 दिन पूरे 9 दिन अगर रख लेते हैं तो उससे बढ़कर आदमी क्या हो सकता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया युकफ्फिरु सना अल्लती क़ब्ला, यानी 2 साल के गुनाह जिसमें माफ़ होते हों, पिछले और अगले 2 साल के गुनाह जिसमें माफ़ होते हों, तो ये कितनी बड़ी बात है। कोशिश करें, अभी भी वक्त हमारे पास, अभी भी वक्त हमारे पास है, अभी हमारे पास हफ्ते का दिन बाकी है, इतवार का दिन बाकी है, 2 दिन और हमारे पास बाकी हैं। इसमें आप सदक़ा व खैरात भी कर सकते हैं, अल्लाह से मुनाजात कर सकते हैं। आपके जितने काम पेंडिंग हैं अल्लाह से मांगी गिड़गिड़ाई, इसलिए कि अफजल तरीन वक्त है। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह, वो दुआ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई है, बार बार उस दुआ को पढ़िए, मौके को गनीमत जानने की कोशिश कीजिए। दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, इन दिनों की बेहतरीन इबादत में से एक इबादत कुर्बानी भी है। आदमी अल्लाह के राह में जानवर कुर्बान करता है, अल्लाह ताला को बड़ा पसंद है। सूरतुल हज आयत नंबर 27-28 अल्लाह ताला ने बड़ी तफसील के साथ बता दिया है, वअज़्ज़िन फ़िन्नासि बिलहज यातूक रिजाला वअला कुल्लि ज़ामिरिन यातीना मिन कुल्लि फज्जिन अमीक। अल्लाह ताला ने बड़ी इसके साथ कहा कि आप ऐलान कर दीजिए लोगों में हज का, वअज़्ज़िन फ़िन्नासि बिलहज, और उसके बाद कहा यशहदु मनाफ़िअ लहुम, और वो हज करें और साथ साथ हज में जो मुनाफे हैं उसे भी लूटें, उसे भी हासिल करें। और वयज़कुरु इस्मल्लाह फ़ी अय्यामिन मालूमात, ये जो 9 दिन हैं, 10 दिन हैं, 13 दिन हैं, उसमें अल्लाह ताला का जिक्र करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कैसे जिक्र होती है, मिनत तहलील व तकबीर व तस्बीह, आप ला इलाहा इल्लल्लाह कहें, तकबीर कहें, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु और दूसरे सहाबा बाज़ारों में निकल जाते थे, बाज़ारों में निकल जाते थे और वो तकबीर कहते थे और सारे बाज़ारों में तकबीर की आवाज़ आती थी। हाँ, और कभी मीना में सारे खेमों से तकबीर की आवाज़ बुलंद होती थी। तो चलिए हम मानते हैं हमारे बाज़ारों में हमारे अंदर उतनी हिम्मत नहीं है। मैंने 2-4 जगह देखा है, हैदराबाद में देखा है, वो एक साहब हैं, वो साइकिल पर माइक लगाए हैं, जगह जगह जाकर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर तकबीर बोलते हैं लोग। उसके लिए हिम्मत होना चाहिए, उसके लिए हिम्मत होना चाहिए। दिल गुर्दे की बात है, हर कोई नहीं कर सकता है। और इसी तरह एक साहब को मैंने देखा पूरी ज़िंदगी, वो भी हैदराबाद ही के थे, वो कहते थे कहो ला इलाहा इल्लल्लाह एक, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह एक है, सारी ज़िंदगी यही बात वो कहते रहे, जहाँ खड़ते ऐलान करते, जिस नुक्कड़ पर खड़ते ऐलान करते। तो अल्लाह के नाम को बुलंद करने की तौफीक हर एक को नहीं मिलती, कुछ लोगों को मिलती, कुछ लोगों को मिलती है जो शेर दिल होते हैं, हालात को नहीं देखते हैं, वो अल्लाह के नाम को देखते हैं कि जिस अल्लाह की नाम की सरबुलंदी को लेकर मैं निकला हूँ वो अल्लाह मेरी हिफाजत करेगा। वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, अल्लाह आपकी हिफाजत करेगा। और जो लोग हालात का रोना रोते हैं उनके लिए तो हालात कभी भी अच्छे नहीं हैं, उनके लिए हालात कभी भी अच्छे नहीं हैं, वो हालात ही को लेकर रोते हैं। अभी आपने देखा कि मुसलमानों में ज़रा सा जोश क्या पैदा हुआ, मुसलमानों ने थोड़ी यकजहती क्या दिखाई, कुफ्र तागूत के तख्त उलट गए। हाँ, वो लोग मोहताज हो गए, उनके ईवानों में सदाएं बुलंद होने लगी, मुसलमानों ने यकजहती के साथ ओढ़ दिया, जिसका नतीजा उन्होंने देख लिया, तुम लोग पीछे हट गए जिसका नतीजा हमने देख लिया। ज़रा सी हिम्मत मुसलमानों ने की तो अल्लाह ताला का ये अजीम करम हुआ, अल्लाह ताला की ये नवाजिश हुई। ऐसे ही हिम्मत पर हम चलते रहें तो पता नहीं अल्लाह ताला कैसी कैसी नेमतों से नवाजेंगे।
कैसी कैसी अल्लाह ताला की नेमतों की बारिश होगी। उनके आश्रमों में जो बड़े बड़े गुरु बैठते हैं वो मानते हैं, वो कहते हैं कि मुसलमानों ने ऐसे किया तो ऐसे हो गया। उनके आश्रमों में जो बड़े बड़े बैठे हैं उन्होंने तस्लीम किया मुसलमानों की एक जहती को, उनकी कोशिशों को, और उनकी उनकी कोशिशों को सराहा, कहा कि मुसलमानों ने इस तरह किया तो उसका नतीजा ऐसे नहीं। तो बहरे कैफ ये कुर्बानी के दिन, अल्लाह तबारक व तआला को कुर्बानी बड़ी प्यारी चीज़ है, उसी से ताल्लुक़ से कुछ मसाइल मेरे साथ हैं। हर साल ये मसाइल आपको बताए जाते हैं, हर साल इन मसाइल को आप सुनते हैं, इसलिए कि दीन और दीन लोगों के सामने बताया जाता है। कुछ मसले वक्त की नज़ाकत के हिसाब से मैं आपको बता देना चाहता हूँ, लेकिन हमेशा हम सुनते हैं, हमेशा वही रिपीट करते हैं। मैयत के नाम से कुर्बानी देना की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से कुर्बानी देना की, यही बातें हमेशा सवालात करते रहते। उनको बताया जाता है कि क्या सही है क्या गलत है। शरीयत वो होती है जो अल्लाह बताए नबी बताए, शरीयत वो नहीं होती है जो आपका दिमाग जिसको समझ ले। सही बात ये बताएगी, सबसे पहले ये चीज़ आप अच्छी तरह समझें कि हाजी भी कुर्बानी देते हैं, यहाँ आप लोग हैं आप भी कुर्बानी देते हैं, दोनों के नाम अलग अलग। हाजी जो कुर्बानी देते हैं वो हदी है, और हम लोग जो कुर्बानी देते हैं वो उज़हिया अज़हिया अवाही ईद उल अज़हा जिसे कहते हैं, नाम अलग है इबादत एक ही। ठीक है, ये उज़हिया अवाही कुर्बानी के जानवर जो देते हैं अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बता दिया, फ़कुलु फ़ज़कु मिनी मिन बहीमतिल अनआम। कुर्बानी किन किन जानवरों में से होगी, बहुत सारे जानवर हैं। अब एक साहब आए हिरन पकड़ के लाए, बोला कि मैं हिरन की कुर्बानी देता हूँ, बोला कि नहीं चलेगा भाई, कुर्बानी किस किन जानवरों की है। कोई कोई मुर्गी लाए, बोला कि इसकी कुर्बानी मैं देता हूँ, नहीं चलेगा। किस किस की कुर्बानी चलेगी, कहा कि ऊँट गाय बकरा बकरी दुम्बा दुम्बी छेला छेली इस किस्म के, यही सारे कुर्बानी के जानवर हैं, इसी से कुर्बानी आदमी देगा, इसके अलावा कोई कुर्बानी के जानवर नहीं है। तो पहले तो शरीयत ने आपको कुर्बानी के जानवर बता दिए, आप इन्हीं में से करने। अलबत्ता गाय की भैंस की कुर्बानी उसमें इख्तलाफ है, किसी ने कहा दे सकते हैं किसी ने कहा नहीं दे सकते हैं, इसीलिए मैंने उसे छोड़ दिया। इसलिए कि आप देते थोड़े ना हैं, सुनकर भी क्या फ़ायदा। आप में से कौन लोग हैं जो भैंस देते हैं, हाँ जो लोग देते हैं उसमें से इख्तलाफ है, किसी ने कहा। इसलिए कि ऐसा जानवर है जो किसी में नहीं आता, न इसमें आता है न उधर आता है, तो इसीलिए उलमा ने उसको लेकर इख्तलाफ किया। ठीक है, इस जानवरों की उम्रें बता दी गई, शरीयत ने बता दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका थी कि कुर्बानी का जब मौका आता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवर तकसीम करते थे सहाबा इकराम, ये जानवर तुम ले जाओ तकसीम करो, ये ज़बह करो, ये जानवर तुम ले जाओ तकसीम करो। तो उकबा बिन आमिर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे हिस्से में ऐसा जानवर आया जो साल भर का नहीं था, उसकी एज कम थी, 6 मंथ थी। तो मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह के नबी मेरा जानवर छोटा है, बोला कि जाओ उसी को ज़बह करो, कोई बात नहीं, इसी को ज़बह करो कोई बात नहीं है। तो शरीयत ने एज बता दी, ऊँट अगर कुर्बानी देना चाहते हैं तो 5 साल का हो, गाय अगर कुर्बानी देना चाहते हैं तो वो 2 साल की हो, बकरा अगर कुर्बानी देना चाहते हो तो वो 1 साल का हो, बकरा बकरी जो भी 1 साल की हो। लेकिन उसमें फ़र्क बताया गया, बकरा और बकरी वन व जिदा यानी अरबी के हिसाब से, जैसे हम उर्दू में कहते हैं छेला छेली बकरा बकरी जैसे। तो कहा कि अगर जानवर 6 महीने का भी हो, अगर मोटा ताज़ा फरबा हो तो वो भी कुर्बानी में चलेगा, वो भी कुर्बानी में चलेगा। जैसे बकरे में बताया गया कि बकरा अगर 6 महीने का भी है मोटा ताज़ा है तो वो भी चलेगा। तो शरीयत ने वक्त बता दिया कुर्बानी क्या है। बहुत सारे कलेक साहब ने सवाल किया कि मैं ऐसा आदमी हूँ, मेरी मुश्किल ये है, क्या मुझे भी कुर्बानी देना है। तो कुर्बानी वो आदमी देगा जिसके पास ताकत हो, जिसके पास पैसे अपने बीवी बच्चों के खर्च से ज़्यादा पैसे बच जाते हैं तो वो आदमी कुर्बानी देगा।
जिसके पास पैसे नहीं हैं, शरीयत नहीं कहती कि आप दें, नहीं, बच्चे ज़िद करते हैं, घर में बीवी बोलती है बड़े भाई दिए तुम्हें कहीं को नहीं देते, इसके लिए कोई देता है तो बात गलत है। अल्लाह के लिए अगर आपके पास ताकत है, वसअत है, आप दे सकते हैं तो दे सकते हैं। किसी ने सवाल किया कि क्या हम कर्ज लेकर कुर्बानी दे सकते हैं, पैसे वाले हैं, अचानक रमज़ान आ गया, जेब खाली है, किसी से कर्ज़ लेके भी दे सकते हैं? तो शेख इब्ने उथैमीन रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अगर आपके पास ताकत है, आप ये समझते हैं कि आइंदा महीने की जो सैलरी है उसमें से आप दे सकेंगे, कोई मुश्किल नहीं होगी, तो आप कर्ज़ लेकर भी कुर्बानी दे सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर आपको डर है कि मैं कर्ज़ में फंस जाऊँगा तो फिर आप देने से एतराज़ करें, बचें, कोई बात नहीं। कभी बड़े बड़े सहाबा इकराम ने भी किसी साल कुर्बानी नहीं दी है, ये बताने के लिए कि कुर्बानी वाजिब नहीं, कुर्बानी वाजिब नहीं है। गरचे के अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा मन लम युज़ा, जो कुर्बानी ना करे वो ईदगाह ना आए। ये अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की बात थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं थी। तो मालूम यह होता है कि कुर्बानी वाजिब नहीं, ये सुन्नत मुअक्कदा है, आपकी ताकत पर होती है, आपको अल्लाह ताला ने कितनी ताकत दी। तो ये तो कुर्बानी का हुक्म था, कुर्बानी के जानवर थे, कुर्बानी के जानवरों की उम्र थी जो बताई गई, कौन कुर्बानी देगा ये भी बताया गया कि मुसलमान हो, आकिल हो, बालिग हो। एक आदमी एक जानवर ख़रीदता है, बाज़ार गया, जानवर ख़रीद लिया, बोला कि ये जानवर मेरा है, उसने तायुन कर दिया कि इस जानवर को मैं ज़बह करूँगा। उसके बाद उस जानवर को वो बेच नहीं सकता है, उस जानवर को वो बदल भी नहीं सकता है। जब उसने तायुन कर दिया कि जानवर मेरा है, उस जानवर को ना तो बेच सकता है ना तो बदल सकता है, लेकिन अहसन यानी उससे बेटर नहीं। एक आदमी के तारे मैं गलती से 30,000 का जानवर ले लिया, चलो मैं 20,000 का ले लेता हूँ, नहीं कर सकते, खलास, आपने जब ले लिया ले लिया। हाँ, अगर आप ये कह सकते हैं कि मैंने 30 का ले लिया, मैं 40 का लेना चाहता हूँ, चलो अब बदल सकते हो, कोई बात नहीं, उससे बेहतर बदल सकते हो, उससे कमतर में जा नहीं सकते। कहा कि किसी ने जानवर की तायुन कर दी ना तो उसे बदलेगा। किसी ने जानवर ले लिया और जानवर भाग गया, ढूंढ रहा है ढूंढ रहा है, जानवर नहीं मिल रहा है। ईद का पहला रोज़ गुजर गया, ईद का दूसरा रोज़, तीसरा रोज़, तीन रोज़, अय्याम तशरीक ख़त्म हो गए, जानवर नहीं मिला। और जानवर मिला कब? 15 ज़िलहिज्जा। तो जैसे ईद के मौके पर जानवर को करते हैं, ज़बह करते हैं, गोश्त बांटते हैं, वैसे ही आपको बांटना पड़ेगा। एक साल के बाद भी अगर मिले तो आप बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे कुर्बानी का जानवर उसके साथ करते हैं, अगर जानवर भाग जाए किसी का। या कभी ऐसा होता है कि किसी ने कुर्बानी का जानवर ख़रीदा, ख़रीदने के बाद ख़रीदने वाले साहब अल्लाह को प्यारे हो गए, कभी ऐसा होता है? कल भी किसी ने सवाल किया था कि एक साहब बड़े शौक़ से लाए, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत करे, लेकिन वो अल्लाह को प्यारे हो गए, अब वो जानवर क्या होगा? बोला कि वो जानवर ईद के दिन उनके वरथा उनके नाम ही से ज़बह करेंगे, उनके नाम ही से ज़बह करेंगे। जैसे तीनों हिस्से बनाए जाते हैं वैसे रिश्तेदार भी खाएंगे, गरीबों में भी बांटेंगे और वो खुद भी घर में भी खाएंगे। गरचे के कुर्बानी जिसने ख़रीदा है वो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, लेकिन उनके नाम से वो जानवर ज़बह होगा। कभी ऐसा होता है कि किसी ने जानवर ख़रीदा, जैसे आजकल हमारे घरों में होता है, छोटे छोटे घर हैं तो कभी ऊपर हम रहते हैं थर्ड फ्लोर पर, तो कभी जानवर थर्ड फ्लोर पर ले जाने की ख्वाहिश पैदा होती, हमारे बच्चे बड़ी बड़ी ख्वाहिशें करते हैं। अब जानवर तो जानवर हैं, उसे क्या मालूम, अब ऊपर से किसी जानवर ने जम कर दिया और जानवर का पाँव टूटा, कुछ भी टूटा, तो कौन ज़िम्मेदार है? बोला कि अगर जानवर के ऐब में जानवर ऐब ज़दा हुआ, उस ऐब में अगर आपका दखल है, तो आप उस जानवर को बदलने की ज़िम्मेदारी आपकी है, उसकी जगह दूसरा जानवर आप देंगे। अगर उस जानवर के ऐब में आपका कोई दखल नहीं है, जानवर खुद से कूद गया, आपने बांध के रखा था लेकिन वो खुद से कूद गया, लंगड़ा हो गया, लूला हो गया, तो आप उसी जानवर को ज़बह करेंगे, इसमें कोई हर्ज नहीं है,
इसमें कोई हर्ज नहीं है। अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबशैनी अकरनैनी अम्लहैन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बकरे ज़बह किए जो काफ़ी मोटे थे और सफ़ेद और काला रंग मिला हुआ था और दोनों बकरों के सींग थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने ज़बह करते हुए देखा तो ये बात कही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो ऊँट ज़बह किए जिनके अंदर ये निशानियाँ थीं। तो उलमा ने कहा कि आप जो जानवर ज़बह करते हैं वो सेहतमंद होना चाहिए, देखने में खूबसूरत होना चाहिए। आप अल्लाह सुबहानहु ताला को जानवर दे रहे हैं तो बड़ा खूबसूरत होना चाहिए। ख़ासकर चार ऐब जो हदीस में बयान फरमा दिए गए, वो चार ऐब से जानवर खाली हो, वो चार रिमार्क चार ऐब जानवर में ना हो। जैसे कहा अल औरा अल मरीज, सबसे पहले वो बीमार जानवर जिसकी बीमारी नज़र आती हो, देखने में लगता हो कि जानवर बीमार है, कभी यानी मतलब इतना बीमार कि देखने वाला कह दे कि भाई जानवर बड़ा बीमार है, अगर ऐसा जानवर है तो उसकी कुर्बानी नहीं देंगे। यानी खांस रहा है, खड़ नहीं पा रहा है, खड़ा हो तो बैठ जाता है, कहा कि ये जानवर नहीं चलेगा। तो कहते हैं कि ये जानवर ऐसा है तो अल्लाह ताला कुछ हर काम में कुछ मुश्किलें होती हैं, तो ये करंट हमारे ख्वाबों में थोड़े नहीं है। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला जल्द से जल्द करंट बिजली ला ले इंशाल्लाह। तो कहते हैं कि पहला आयब ये बताया गया अल मरी, वो बीमार जिसकी बीमारी जाहिर है, छोटा मोटा बीमार है तो चलेगा। वल औरा काना जानवर, काना जानवर, आप कहाँ देखने जाएंगे कि जानवर काना है कि नहीं है, कैसे मालूम होगा? आप बुला के मालूम हो जाता है, जानवर अगर काना हो तो मालूम हो जाता है। बताने का मकसद ये था कि काना जानवर जायज़ नहीं है तो अंधा जानवर भी जायज़ है, ये बताना था कि जानवर अंधा होगा तो रेवड़ के साथ नहीं चलेगा, जब चलेगा नहीं तो खाएगा नहीं, नहीं खाएगा तो मोटा नहीं रहेगा, इसलिए जायज़ नहीं। वल औरा, और एक बात कहा वल अरजा, ऐसा लंगड़ा जानवर जो लंगड़ लगड़ के चले। बहुत सारे लोग बोलते हैं शेख क्या भी नहीं, शेख जानवर मोटा है, रत्ती लंगड़ को चलता है, बेमालूम होता लंगड़ता, तुमने मोटा की दुबला की, लंगड़े जानवर को क्यों देते? अरे जानवर नहीं अच्छा है लेकिन रत्ती लंगड़ता है, फिर वो सवाल कर। अल्लाह ताला कहा अगर हम बोलते हैं कि नहीं जायज, क्या तुम्हें दलील है कि? अब मैं दलील कहाँ से लाऊं? हाँ दलील अजीब लोग हैं, बोला कि हर बात को दलील कहाँ से लाएं? किसी एक सवाल मेरे पास कल आया, बोला कि सीधी सीधी बात है, खैर उसमें हम जाना नहीं चाहते हैं। ये सिफात आप अच्छी तरह सुन लें, वल अरजा यानी लंगड़ा जानवर जिसका लंगड़ापन दिख रहा है उसकी कुर्बानी नहीं चलेगी। और इसके बाद कहा वल कसीर अल्लती ला तुनका, ऐसा खोसठ जानवर जिसके हड्डियों पर गोश्त ना हो, जिसके हड्डियों पर क्या ना हो, गोश्त ना हो, बिल्कुल सुखड़ा जानवर, ऐसे जानवर की कुर्बानी भी नहीं चलेगी। तो ये अयूब वाले जानवर हैं जिनकी कुर्बानी नहीं चलेगी। बाकी जो शुरूत हैं वो तो आपको पता है, ईद की नमाज के बाद हम कुर्बानी देंगे, और कुर्बानी करने वाले से भी कहा गया कि कुर्बानी करने वाला मुसलमान होना चाहिए, कुर्बानी करने वाला मुसलमान होना चाहिए, जो आदमी ज़बह कर रहा है वो मुसलमान होना चाहिए। आदमी कम से कम इतनी दुआ पढ़े बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, कुर्बानी कर रहा है तो आदमी इतनी दुआ पढ़े बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, आदमी कुर्बानी के जानवर को लिटाए और अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी, अल्लाहुम्मा हाज़ा मिनका, या अल्लाह जानवर तेरी तरफ से है, तुझी ने दिया है, या अल्लाह इस जानवर को मेरी तरफ से कबूल फरमा। अच्छा चलिए मानते हैं किसी ने बिस्मिल्लाह कहना भूल गया, कभी ऐसा होता, अरे पकड़ लिटा, पकड़ में बिस्मिल्लाह भूल गई, अरे ज़बह कर क्या करा, नहीं ज़बह कर दे रहा बिस्मिल्लाह नहीं बोला, ऐसा अक्सर होता है। अब जानवर क्या करेंगे, खाएंगे फेंक देंगे, क्या करेंगे? तो उलमा ने कहा कि अगर मुसलमान ने ज़बह किया है तो जानवर खा सकते हैं, कोई बात नहीं, इसलिए कि मुसलमान का ज़बीहा हलाल है।
مسلمان کا ذبیحہ حلال ہے اور سنت کے مطابق، اسی لیے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ اگر آپ کا جانور ہے تو آپ ذبح کریں، یہ سنت ہے۔ آپ بہت سارے ہیں، نہیں میرا دل ذرہ کمزور، میں دیکھ سکتا نہیں، میں خون دیکھنا تھا تو مجھے ہوتا نہیں، میں ہی گر جاؤں گا، ایسے بھی بولنے والے ہیں، ہاں یہ مسلمان ہیں ایسے بھی بولنے والے ہیں۔ ارے آپ اللہ کے نبی جو رحمت للعالمین تھے، آپ ذبح کر رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذبح کر رہے ہیں، ذبحہما بیدہ، اپنے ہاتھ سے نبی نے ذبح کیا۔ ذبح ہاتھ سے اتنا کرتے ہیں، حدیث میں وہ لفظ کیوں لائیں؟ بولے کہ آپ اپنے ہاتھ سے ذبح کیجیے، اپنے ہاتھ سے ذبح کیجیے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہما عنہ کی بیٹیوں نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیا۔ عورت بھی ذبح کر سکتی ہے، اپنے ہاتھ سے ذبح کریں، اور تاکہ آپ کو زیادہ ثواب ملے، آپ کا جانور اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہو۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اگر جانور جس چھری سے آپ ذبح کر رہے ہیں وہ چھری تیز نہ ہو اور ایک دم کن چھری سے ذبح کر رہے ہیں تو حرام، حرام، آپ اس کا خیال رکھیں۔ اور اس لیے کہ ہم ایسے لوگ ہیں، سارے کام کر لیتے ہیں لیکن جو بیسک کام ہے ضروری اسے بھول جاتے ہیں، کبھی چھری تیز کرنا بھول گئے، کبھی یہاں تک کہا کہ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کرے اور چھری تیز نہ کرے جبکہ دوسرا جانور دیکھ رہا ہو، دوسرے جانور کے سامنے چھری کو تیز نہ کرے۔ یہ نبی نے بتلایا، نہیں ہمارے پاس اتنی جگہ کہاں ہے، یہ کی جگہ گنبل رکھو سب ذبح کرو۔ ارے بھائی شریعت بھی تو کوئی چیز ہے، ذبح مت کیجیے، قربانی مت کیجیے، اگر کرنا ہے تو ڈھنگ سے کیجیے، شریعت کے مطابق کیجیے، ایک ہی جگہ میں کیوں آپ ایسا کر رہے ہیں؟ تاکہ شریعت کا لحاظ پاس ہو، لحاظ آپ کے پاس نہیں ہے۔ علماء نے کیوں اتنی بڑی بڑی کتابیں لکھی، کیوں یہ ساری باتیں لکھی گئی ہیں شریعت میں؟ برکیف اس میں یہ بتایا گیا، کسی صاحب نے پوچھا کہ افضل کیا ہے، افضل قربانی کیا ہے، آپ بتائیں، اونٹ ہے، گائے ہے، بکرا ہے، بکری ہے، چھیلی ہے، اچھا اس میں سب سے افضل کیا ہے، سب سے اچھا کیا ہے؟ تو علماء نے بتلایا ہے کہ کہا کہ اس میں سب سے افضل اونٹ کی قربانی ہے، پھر گائے کی ہے، اور پھر بکرے کی ہے۔ بولا کہ ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے کہ جیسے جمعے کے ثواب کے لیے بتلایا گیا، ویسے ہم میں سے بہت کم لوگ ہوں گے جو اس حدیث کو پڑھ کر اس پر عمل کرتے ہوں گے کہ جمعے کا ثواب پانے کے لیے پہلے جاؤں تو اونٹ کا ثواب ملے گا، پھر اس کا ثواب، اس میں مرغی کا بھی ذکر ہے۔ اب اگر کوئی کہے اچھا اس میں مرغی بھی ہے نا، مرغی بھی ذبح کر سکتی ہے، ارے ذکر تو اس میں ہوگا، لیکن کچھ چیزیں ہیں جو نبی کے فرمان کے مطابق، جیسے کسی حدیث میں آتا ہے، میں آپ کو مثال سمجھاتا ہوں، نوٹ کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ نے جب پریشانی کا ذکر کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا، اکیلی عورت یمن سے چلے گی اور مکہ مکرمہ پہنچے گی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا۔ اب اس حدیث کو لے کر اگر کوئی کہے یہ اکیلی عورت اتنا لمبا سفر کر سکتی نہیں، حدیث میں ہے نا، حدیث میں ہے اکیلی عورت بغیر محرم کے اتنا لمبا سفر کر سکتی نہیں، جبکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اکیلی عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے، ڈسٹنس بھی بتا دیا گیا۔ تو کچھ چیزیں حدیث میں ہوتی ہیں لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے الفاظ مبارکہ سے اسے قید کر دیتے ہیں۔ تو یہ تھی بات کہ آدمی قربانی کرتے وقت اپنے جانور کو اچھی طرح دیکھ لے تاکہ اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی قربانی مقبول ہو۔ اور ایک حصہ بڑے جانور کا ایک بکرے کے برابر ہے، ایک بکرے کے برابر ہے۔ آدمی اپنے ایک بکرے میں، ایک آدمی کی طرف سے ایک بکرا ہوتا ہے، لیکن وہ اپنے سارے خاندان کو ثواب میں شریک کر سکتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، یا اللہ من امتی محمد و من آل محمد، یا اللہ یہ جانور محمد کے خاندان کی طرف سے، اگر آپ کے خاندان میں جتنے مسلمان ہیں، دادا، پردادا، لکڑ دادا، سب کے سب اس جانور کے ثواب میں آ جائیں۔ اگر آپ نے ایسے کہا کوئی بات نہیں، سارے کے سارے آ جاتے ہیں، اور زندے اور مردے سب کے سب ثواب میں شریک ہو جاتے ہیں، جیسے علماء نے کہا۔ تو اسی طرح کہتے ہیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ
कि आदमी ज़बा नहीं कर सकता है तो आदमी किसी को अपना वकील भी बना सकता है कि मेरे तरफ से आप जानवर ज़बा कर दें। ज़बहशुदा जानवर का गोश्त खाना सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 67 ऊँट ज़बह किए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे ऊँटों का शोरबा बनाया और ख़ुद पिया। कभी किसी ने कहा कि हम लोग दूर अपने हिस्से की कुर्बानी देते हैं, ना तो हम वहाँ जा सकते हैं ना तो वहाँ से कोई गोश्त हमारे पास ला सकते हैं, तो चलेगा, ज़रूर चलेगा, ज़रूरी नहीं है वहाँ आपका गोश्त गरीबों में तकसीम होगा, कोई बात नहीं है। अगर आप खा सकते हैं तो खाना चाहिए, खाने में दिक्कत हो तो कोई बात नहीं है, आदमी छोड़ भी सकता है। उसके बाद एक और चीज़ जिसे हमने जाना कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कुर्बानी की नियत की हो, वो लोग अच्छी तरह जानते हैं कि कुर्बानी देने वाला कुछ चीज़ों से बचेगा, उसे नाखून नहीं काटने हैं और बाल नहीं मुड़वाने हैं, सर के बाल नहीं निकालने हैं, जैसे हदीसों में बताया गया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी ताकीद के साथ कहा। किसी साहब ने सवाल किया कि मेरा इरादा कुर्बानी देने का नहीं था, कुर्बानी देने का मेरा इरादा नहीं था, कल ईद थी, आज मैंने इरादा किया कि मुझे कल कुर्बानी देना है, तो मैं क्या करूँ? अब तक तो मैं नाखून बाल मुड़ाता रहा। बोला कि आज से आप शुरू कीजिए, आज से आप नाखून और बाल मत काटिए, जो पाबंदी आज से शुरू कीजिए, कल अपना जानवर ज़बह कीजिए, कोई बात नहीं। उसके बावजूद भी उलमा ने कहा कि अगर किसी का नाखून आधा कट गया है, आधा तकलीफ दे रहा है, तो नाखून काट सकता है। हाँ, किसी को सर्जरी है, बाल मुड़वाने हैं, मुड़वा सकता है, कोई हर्ज नहीं है, हालात के पेश नज़र वो बाल मुड़वा सकता है, कोई हर्ज नहीं है, इन परेशानी में वो बाल मुड़वा सकता है। अगर किसी ने भूल कर बाल मुड़वा लिए, उसे कुर्बानी देना था, उसने अनजाने में बाल मुड़वा दिए, उस पर कोई दियत नहीं है, उसकी कुर्बानी सही होगी, वो इस्तग़फ़ार करेगा अल्लाह ताला से, अल्लाह मैंने गलती से भी ये काम कर दिया, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, आदमी ऐसे अल्लाह ताला से दुआ कर सकता है। किसी आदमी ने पूछा था कि ये जो जानवर आदमी कुर्बानी देता है वो बाल नहीं मुड़ाएगा, तो उसके घर में क्या उसके बच्चे भी नहीं मुड़ाएंगे, बीवी भी नहीं मुड़ाएगी? ऐसी बात नहीं है, जिसके नाम से जानवर ज़बह होता है उसी पर ये पाबंदी है, उसकी बीवी बच्चों पर ये पाबंदी नहीं। बच्चे बाल मुड़ा सकते हैं, नाखून काट सकते हैं, बीवी अपना सर के बाल अगर दो चार बाल झड़ जाएं, बीवी नाखून काट ले तो कोई बात नहीं है। तो ये चंद ज़रूरी बातें थी जो आपके सामने मुझे कहनी थी। वैसे कुर्बानी के आदाब भी हैं, जो कुछ आदाब मैंने आपके सामने बता दिए, मकरूहात भी हैं, कुछ मैंने आपके सामने बता दिए। आखिर में मैं सारे अहबाब से इस बात की दरख्वास्त करूँगा कि ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है, इसे सुन्नत के मुताबिक बजा लाने की कोशिश करें, ख़ुद भी खाएं, गरीबों को भी खिलाएं, सदक़ा भी करें, सदक़ा भी करें, इसमें से सदक़ा करें। बाज़ लोगों ने कहा कि हम भी कुर्बानी देते हैं, उन्होंने भी कुर्बानी देते हैं, कैसा, हमें उनको देते उन्हों हम ना देते, ऐसा दे सकते हैं? बास जगह किसी ने मना भी कर दिया, नहीं हमें कुर्बानी देना, तुम्हें कहीं बुलाया हमारे घर को? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रिश्तेदारों को दो। हाँ, नबी का ये फरमान है, रिश्तेदारों को दो, कोई बात नहीं है, आप उन दीजिए वो आपको देंगे, कोई बात नहीं है, इससे रिश्तेदारियाँ बाकी रहती हैं, रिश्तेदारियाँ बाकी रहती हैं, मोहब्बत और उल्फत बाकी रहती है। अगर कोई ऐसी बात होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही कह देते कि जो कुर्बानी दिए उसे कुर्बानी का गोश्त मत दो। ऐसे कोई हदीस है क्या? हमारे पास तो ऐसी कोई हदीस नहीं है। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त के हालात से कुछ बातें कहीं। एक साल मदीने में कहत पड़ गया, मुसलमानों की काफ़ी कहत आ गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि 3 दिन से ज़्यादा गोश्त स्टोर ना करो। वो ज़माना फ्रिज का ज़माना तो था नहीं, सहाबा ने सारा खैरात कर दिया, सारा गोश्त बांट दिया। नेक्स्ट ईयर जब आया तो सहाबे कराम ने भुर पूछा, अल्लाह के नबी गुज़श्ता साल हमने ऐसा किया था, इस साल भी ऐसा करना की? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? नहीं, खाओ पियो जितना, वद्दखिरो जितना स्टोर कर सकते हो करो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आजकल अगर आप देखते हैं फ़कीरी है, शायद ईद कुर्बान वो ईद है जिसमें गरीब भी कभी मटन खा लेता है। हाँ, गरीब को भी अल्लाह ताला पेट भर गोश्त खिला देता है। तो आप खैरात करें, सदक़ा करें,
गरीब को ना मुराद और नाकाम वापस न करें, इसलिए कि अल्लाह का हुक्म है फ़कुलू मिन्हा व अतइमुल बाइसल फ़कीर, और फ़कीर में कोई क़ैद नहीं है कि वो मुसलमान ही हो, गैर को भी आप खिला सकते हैं, गैर भी फ़कीर है, आपके घर के आसपास के लोग हैं वो भले गैर हों आप उनको भी दे सकते हैं, कोई बात नहीं। वातिमुल क़ानिअ वल मुअतर कदालिक सख़्फ़रनाहा लकुम, कहा कि आप मुअतर और फ़कीरों को खिलाओ, ये जानवर हैं। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सब की कुर्बानियों को कबूल फरमाए। फिर एक बार पूरे दर्द मंदाना दिल से आपसे गुजारिश करता हूँ कि ईद हमारी है, ईद किसकी है, हमारी है। मुझे भी कभी तकलीफ़ होती है, कभी दूसरों की ईदों में हम देखते हैं सारा पटाखों का कचरा हमारे घर के सामने पड़ा हुआ, कभी तकलीफ़ आ रही है, मैंने तो ईद नहीं मनाई, ये सारे पटाखों का कचरा मेरे घर के सामने क्यों। वैसे भी आप अगर इस तरह हम करें जैसे वो करते हैं तो आप उन लोगों को भी तकलीफ़ होगी। सारे जानवर की गलाजत ओझड़ी सब गली में पड़ी हुई है और सारा खून गली में बह रहा है, तो ये तो उससे ख़तरनाक बात है। हाँ, सड़ी बदबू आती, वो पेपरों में तो बदबू नहीं आएगी, हमारी चीज़ों में बदबू आती। तो आप, हम मुसलमान हैं, पाकी सफाई आधा ईमान है, हम बड़े पाक साफ हैं माशाल्लाह, जुमे का दिन है, देखिए क्या खूबसूरत कपड़े इतर लगाकर हम आते हैं। ईद का मौका है तो वहाँ भी इसी तरह का मुजाहरा करें। माशाल्लाह बड़ी बड़ी थैलियाँ मिलती हैं, काली थैलियाँ, सारी ओझड़ी उसमें डालें, डस्टबिन हमारे पास मौजूद हैं वहाँ ले जा कर डालें, डस्टबिन भर जाए तो कोई और डस्टबिन तलाश करें। हमारी आदत यह है कि डस्टबिन भर जाता है तो नीचे डाल देते हैं, बोला डस्टबिन भर गया इसलिए नीचे डाल दिया, हम लोग तो बड़े पक्के हैं, तो बहुत सारे डस्टबिन हैं, कोई और डस्टबिन ढूंढें, कुछ दूर चले जाएं, कोई बात नहीं है। तो इस सारी बातों का ख्याल रखें ताकि हम मुसलमानों का एक अच्छा इमेज हो, एक अच्छी तस्वीर हो। कहा कि मुसलमान बड़े साफ़ सुथरे आदमी हैं, साफ सुथरे लोग हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे, इलाहुल आलमीन जो बातें हम सुनी हैं उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह आलम इस्लाम के मुसलमानों पर रहम करम फरमा, या अल्लाह गज़ा और फ़लस्तीन के मुसलमानों पर रहम फरमा, या अल्लाह उनकी गैबी इमदाद फरमा, या अल्लाह हम तमाम में जो बीमार हैं या अल्लाह उन्हें शिफाया भी अता फरमा, शिफाय कुल्ली अता फरमा, शिफाय आजिला अता फरमा। या अल्लाह हम तमाम के वो लोग जो इस दुनिया से जा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा। आमीन सदक़ल्लाहुल अलीउल अज़ीम व नफ़अनी बियाकुम बिलायाति वज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुल मलिकुल करीम व रऊफुर रहीम।